औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज का हमारा मौजू है जी कि बलगम जो है ये क्यों बनती है और इससे निजात का क्या तरीका है। एक ऐसा कहवा हम आपको बताने वाले हैं जो कि बलगम का बेहतरीन इलाज है। हमारे बहुत सारे दोस्त ये सवाल करते हैं जी कि बलगम बहुत सताती है, बहुत बनती है, ठीक है, इसके लिए कोई चीज़ बता दें। तो ये वीडियो उन अहबाब के लिए इंतहाई ख़ास होने वाली है। दोस्तों, हमारे फेफड़े, हमारे लंग्स जब सोजिशनाक हो जाएं, ठीक है, या कमज़ोर हो जाएं और उनमें म्यूकस या बलगम या पानी या रतूबत या झाग ज़्यादा बने तो ऐसी सूरत में तबीयत इस मवाद को, जिसको बलगम कहा जाता है, रेशा कहा जाता है, खुद ब खुद जिस्म से खारिज करती रहती है ताकि ये मवाद फेफड़ों में रुक कर उनकी नालियों को बंद ना कर दे और सांस बंद ना हो जाए या दमा ना हो जाए। तो ये तबीयत का एक मुफीद अमल है। इसलिए बलगम को रोकने की बजाय उसका इलाज करना चाहिए कि वो बने ही ना। जब हमारे फेफड़ों के आसाबी पर्दे सोजिशनाक हो जाते हैं तो हमारे जिस्म में बलगम ज़्यादा बनती है। जब हमारे जिस्म के जिस्म के या फेफड़ों के आसाबी पर्दे सोजिशनाक होते हैं तो फेफड़ों के जो उजलाती पर्दे हैं वो तस्कीन की वजह से फूल जाते हैं और फेफड़ों में पाए जाने वाले यही उजलाती पर्दे ही बलगम को बाहर निकालते हैं। जब ऐसा होता है कि ये पर्दे, उजलाती पर्दे कमज़ोर हो जाते हैं, फूल जाते हैं, तो बलगम जो है वो जिस्म में रुकना शुरू हो जाती है। जब ज़्यादा हो जाती है तो तबीयत उसको कुछ ना कुछ निकाल देती है। ये मुसलसल फिर बनती रहती है और खारिज भी होती रहती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है, महफिल में नहीं बैठ सकता, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि यही बलगम जो मुताफन हो जाती है और बीमारी का सबब बन जाती है, इसी बलगम ने ही खून में तब्दील होना होता है। इसलिए जब ये मुताफन हो जाती है तो फिर ये खून में तब्दील नहीं होती, जिसकी वजह से खून की कमी हो जाती है, पेशाब बहुत ज़्यादा आता है, बलगम बहुत ज़्यादा बनती है और इस बलगम का जो जायका होता है वो फीका होता है। तो अब हम आपको इसके बारे में एक कहवा बता रहे हैं, मुख्तसर तौर पर इलाज बता रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होता है। आपने करना क्या है कि मुनक्का, ठीक है, किशमिश, सौंगी भी इसी को कहते हैं, 10 दाने आपने सुबह इस्तेमाल करने हैं और 10 दाने आपने शाम को इस्तेमाल करने हैं। इसी के साथ साथ 5 इंजीर आपने सुबह इस्तेमाल करनी है और 5 शाम को इस्तेमाल करनी है। इसके अलावा अब आपको वो कहवा बताया जा रहा है जो कि आप 2 से 4 दिन, 10 दिन इस्तेमाल कर लेंगे तो ये इस मामले को बिल्कुल दुरुस्त कर देगा, बलगमी खांसी को ठीक कर देगा। कहवे के अज्जा नोट कर लें। लौंग आपने लेने हैं 2 अदद, दालचीनी आपने लेनी है 1 ग्राम और मुनक्का, किशमिश या सौंगी, इन तीनों में से कोई एक चीज़ आपको मिल जाए, तीनों सबके एक ही नाम है, ठीक है, तो वो 10 अदद ले लें। अब 1 कप पानी में आपने किशमिश या मुनक्का डाल के उसको खूब उबालना है कि पानी पौना कप रह जाए। जब पानी पौना कप रह जाए तो उसमें आपने लौंग डाल देने हैं, दालचीनी डाल देनी है और उसको फ़ौरन आग से उतार लेना है और किसी चीज़ से ढक के रख देना है। 5 मिनट के बाद इस कहवे को आपने पुन छान कर पी लेना है। ये एक वक्त की खुराक है, ये एक खुराक सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो ये कहवा जो है ये फेफड़ों को साफ़ कर देता है, छाती को साफ़ कर देता है, जिससे बलगमी खांसी ठीक हो जाती है और छाती का दर्द ठीक हो जाता है, गैस ठीक हो जाती है, दमा ठीक हो जाता है। तो इसको बनाएं, इस्तेमाल करें और दुआओं में
याद रखें। हाँ, वो लोग इस कहवे को इस्तेमाल ना करें जिनको बलगम बामुश्किल खारिज होती है, गाढ़ी होती है, या बवासीर है, खूनी है, बादी है, ठीक है। तो वो लोग इस कहवे को इस्तेमाल ना करें, बाकी सब लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पे ये कहवा उन मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है जिनकी नब्ज़ मोटी होती है, ठीक है, उसके रफ्तार इंतहाई सुस्त होती है और वो उंगलियां रखें तो आखिरी उंगली पर महसूस हुआ करती है। तो ऐसी नब्ज़ वाले मरीज़ जो हैं उनके लिए ये कहवा इंतहाई मुफीद है।